Hi guys, welcome to my channel. Okay, so in this video I'll share about RRB NTPC टाइपिंग टेस्ट. ठीक है, जितने भी रेलवे के छात्र हैं उनके लिए मैं RRB NTPC जो रेलवे का नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी का रिक्रूटमेंट चल रहा है. ठीक है, 2019 की रिक्रूटमेंट है ये. तो उसमें जो टाइपिंग टेस्ट होना है, ठीक है, टाइपिंग या फिर आप स्किल टेस्ट कह सकते हैं, वो जो कंडक्ट होना है, मैं इस वीडियो में उसके बारे में आपको पूरी जानकारी दूंगा. ठीक है, जितने भी फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं उसकी जो लास्ट टाइम रेलवेज़ का नोटिस आया था उसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में. तो चलिए शुरू करते हैं. और जैसा कि मैंने आप सभी से प्रॉमिस किया था कि आपका SSC CHSL का स्किल टेस्ट होने के बाद 1 जुलाई को एग्ज़ाम होने के बाद जो टाइपिंग टेस्ट हुआ है SSC CHSL का, काफ़ी कैंडिडेट्स मेरे चैनल से जुड़े हुए थे एंड उनके फीडबैक के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला है कि लाइक दे वर सेइंग कि सर अब आप RRB NTPC के लिए भी बताइए. तो मैं अब चैनल पर RRB NTPC के टाइपिंग टेस्ट के बारे में बताऊंगा. ठीक है, तो सबसे पहले देख लेते हैं कि हमारी कौन कौन सी पोस्ट के लिए, ठीक है, वो होना है, टाइपिंग का टेस्ट होना है. ठीक है, तो सबसे पहले आप देख सकते हैं लेवल 2 की पोस्ट है, उसके लिए आपका टाइपिंग स्किल टेस्ट होना है. लेवल 2 की कौन कौन सी पोस्ट है? जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट, जूनियर टाइम कीपर. ठीक, ये 3 पोस्ट हैं लेवल 2 की. लेवल 2 की आप लोगों को पता होगा कि सैलरी कितनी है. 1900 ग्रेड पे की जॉब है. तो इसके लिए एक कॉमन आपका लेवल 2 के लिए, जितनी भी लेवल 2 की पोस्ट है सबके लिए एक ही टाइपिंग एग्ज़ाम होगा. ठीक है, मल्टीपल टाइपिंग एग्ज़ाम नहीं होंगे, अलग अलग नहीं होंगे. जितनी 3 पोस्ट हैं, सॉरी 1 2 3 4 पोस्ट है, तो चारों पोस्ट के लिए एक एग्ज़ाम होगा. ठीक, आफ्टर दैट उसके बाद लेवल 5 के लिए भी टाइपिंग टेस्ट है. ठीक है, लेवल 5 के लिए आप देख सकते हैं कौन कौन सी पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट आपसे मांगा गया है. टोटल पहले देखिए लेवल 5 की पोस्ट कितनी है. 1 2 3 4 5. ठीक है, 5 पोस्ट हैं. गुड्स गार्ड, सीनियर कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, इन दोनों के लिए टाइपिंग टेस्ट नहीं है, ब्लैंक दिया हुआ है यहाँ पे. ओके, उसके बाद 9th नंबर पे है सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, जूनियर अकाउंटेंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट एंड सीनियर टाइम कीपर. ठीक, तो ये 3 पोस्ट हैं लेवल 5 की. लेवल 5 एक 2800 ग्रेड पे की जॉब है जो कि काफ़ी अच्छी सैलरी मानी जाती है. तो इसके लिए भी कॉमन एग्ज़ाम होगा. ठीक है, मान लीजिए कि आपने लेवल 2 का एग्ज़ाम क्लियर किया या लेवल 5 का एग्ज़ाम किया, तो आपको लेवल 2 और लेवल 5 दोनों के लिए अलग अलग टाइपिंग टेस्ट देना पड़ेगा. ओके गाइज, तो आई होप आई एम क्लियर ऑन दिस. और जितने भी रेलवे के एस्पिरेंट्स हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि रेलवे की टाइपिंग के लिए RRB NTPC का जो टाइपिंग एग्ज़ाम कंडक्ट होना है, मोस्ट प्रोबेबली वो एग्ज़ाम आपका अगस्त के मंथ में कंडक्ट हो जाएगा. ठीक, तो आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा है. हार्डली आप कह सकते हैं 45 डेज़ ही बचे हैं, 45 डेज़ और लेस देन दैट. आपका 15 अगस्त से पहले पूरे चांसेस हैं कि रेलवेज़ आपका टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करा लेगा. जो NTPC लेवल 6 है उसका साइकोमेट्रिक टेस्ट का ऑलरेडी डेट्स आ गई हैं. आई सपोज जुलाई में ही है, 30 जुलाई को है. ठीक, तो इसके बाद हम देखते हैं कि जो बहुत फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस है टाइपिंग टेस्ट के लिए वो क्या हैं. और ये नोटिस वेबसाइट पे ही अपलोड हुआ था. ठीक है, 2017 का नोटिस है ये, 20 मई 2017. ठीक, तो ये नोटिस ऑथेंटिक है. ठीक है, और आप ये आप एश्योर कर सकते हैं इस चीज़ को कि जो भी इन्फॉर्मेशन मैं अपने चैनल पे प्रोवाइड करूँगा वो बिल्कुल ऑथेंटिक होगी. सो यू कैन ट्रस्ट माई चैनल एंड यू कैन सब्सक्राइब इफ़ यू आर लाइकिंग दिस वीडियो. ओके गाइस, तो चलिए आगे बढ़ते हैं. यहाँ पर अराउंड 10 क्वेश्चंस दिए हैं, 10 to 12 क्वेश्चंस हैं. मैं हर एक क्वेश्चंस का आंसर करूँगा. ठीक, तो इसमें सबसे पहले बोला है कि जो टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट होना है NTPC के लिए, ठीक है, उसके लिए एप्लीकेबल पूछा है कि कौन कौन सी पोस्ट के लिए. तो मैंने पोस्ट बता दिया आपको कौन कौन सी पोस्ट के लिए, लेवल 2 और लेवल 5 के लिए. ठीक है, लेवल 5 के यहाँ पे 1 2 3 3 पोस्ट हैं और लेवल 3 के लिए, सॉरी लेवल 2 के लिए भी 3 हैं. ठीक है, तो यहाँ आप देख सकते हैं टोटल 6 पोस्ट के लिए होना है आपका टाइपिंग टेस्ट. ओके, इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है कि मोड क्या होगा. देखिए, बहुत कैंडिडेट्स को कन्फ्यूजन था कि मोड इसका ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा. तो यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि आपका जो यहाँ पर सबसे पहले लिखा है मोड क्या होगा. ठीक है, ओनली ऑन कंप्यूटर. तो लिखा हुआ है कि टाइपिंग टेस्ट विल बी कंडक्टेड ओनली ऑन कंप्यूटर. तो ये यहाँ से क्लियर हो गया है कि टाइपिंग आपकी ऑफलाइन नहीं होगी, ऑनलाइन ही होगी. ठीक है, एंड उसके बाद लिखा हुआ है कि इसमें जो एडिटिंग टूल्स हैं, देखिए गाइज, अगर इसमें इंग्लिश में लिखा है, जितने भी हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं, हिंदी माध्यम के छात्र हैं,
वो इस बात की टेंशन ना बिल्कुल नहीं लीजिए कि आप इंग्लिश में ये लिखा हुआ है, हिंदी में नोटिस क्यों नहीं है। तो मैं इसको डिटेल में हिंदी में एक्सप्लेन करूँगा, तो आपको इस चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इसमें लिखा हुआ है कि जो एडिटिंग टूल्स है वो आपके डिसेबल रहेंगे। एडिटिंग टूल क्या हो सकते हैं, लाइक आप कोई भी शॉर्टकट नहीं यूज़ कर सकते, ठीक है। जैसे मान लीजिए कुछ कैंडिडेट्स कह रहे थे कि सर वहाँ पर कंट्रोल प्लस बैक स्पेस हम यूज़ कर सकते हैं या नहीं, तो नहीं, आप नहीं कर सकते। वो आप किसी भी टाइपिंग सॉफ्टवेयर में प्रैक्टिस करते हैं, सोनी टाइपिंग ट्यूटर हो गया या कुछ भी हो गया, तो उसमें आप रियल एग्ज़ाम में नहीं कर सकते हैं, ओके। उसके बाद हिंदी स्टूडेंट्स के लिए लिखा हुआ है कृति देव और मंगल फॉन्ट, दोनों में आप कर सकते हैं। एसएससी सीएचएसएल, एसएससी सीजीएल, एसएससी के जो भी एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें सिर्फ कृति देव आती है, मंगल फॉन्ट नहीं होता है। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस गाइस, जितने भी हिंदी मीडियम वाले हैं आपके लिए मंगल फॉन्ट भी अवेलेबल है, ठीक है। कृति देव एंड मंगल फॉन्ट शैल बी मेड अवेलेबल फॉर कैंडिडेट्स अपीयरिंग टाइपिंग टेस्ट इन हिंदी। गाइस ये जो नोटिस है ना, ये नोटिस सेंट्रल एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर 3 2015, जो 2015 में वैकेंसी आई थी एनटीपीसी की, उसके लिए है, ठीक है। तो ये हम कह सकते हैं कि जो इस ईयर के जो आपकी गाइडलाइंस हैं वो भी ऑलमोस्ट सेम ही रहेंगी, ठीक। तो अब नेक्स्ट पॉइंट पे बढ़ते हैं। ड्यूरेशन कितना होगा हमारा, 10 मिनट का होगा। आफ्टर दैट मिनिमम पूछा हुआ टाइपिंग स्पीड कितनी चाहिए, तो टाइपिंग स्पीड यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है आपका 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में, और हिंदी में आपका 25 वर्ड पर मिनट, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट है कि डॉक्यूमेंट्स क्या क्या ले जाने हैं। तो डॉक्यूमेंट्स इसमें सिंपल से हैं, ज़्यादा कोई बहुत हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है इसमें। आपको कॉल लेटर ले जाना है, यानी कि अपना एडमिट कार्ड, अपनी रीसेंट पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, और जो आरआरबी फॉइल में पेस्ट होती है, जैसे आपकी CBT 2 और CBT 1 में हुई थी। और आपको अपनी वैलिड फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड ले जाना है, यानी कि आपको अपना आधार कार्ड ले जाना है, क्योंकि इस बार आपका आधार बेस्ड बायोमेट्रिक हुआ था, ठीक है। तो जितने भी, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है PWD कैंडिडेट्स हैं, उनको प्रॉपर मेडिकल सर्टिफिकेट वगैरह ले जाना है, तो अपनी टाइपिंग जब आपका टेस्ट होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 7 में लिखा है कि व्हाट विल हैपन टू PWD कैंडिडेट्स हु अपीयर्ड इन टाइपिंग टेस्ट बट फेल टू क्वालिफाई। देखिए जितने भी PWD कैंडिडेट्स हैं आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप फेल भी हो जाते हैं तो आपको प्रॉपर 2 साल का टाइम दिया जाएगा फ्रॉम योर डेट ऑफ अपॉइंटमेंट, कि आप एक दोबारा मौका दिया जाएगा कि आप टाइपिंग टेस्ट उन 2 साल में दे सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है। और क्वेश्चन नंबर 8 में बोला हुआ है, ठीक है। इससे पहले गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा, चैनल पर ऑलरेडी टाइपिंग की बहुत वीडियोस पड़ी हुई हैं। SSC CHSL 2020 स्किल टेस्ट के लिए मैंने पूरी प्रिपरेशन कराई हुई है स्टूडेंट्स को, तो आप चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं वीडियोस। टाइपिंग से रिलेटेड बहुत कंटेंट है, और RRB NTPC के लिए मैं पूरा कवर करूँगा स्टेप बाय स्टेप, बिल्कुल बेसिक से। अगर आप बिगनर भी हैं तो मैं पूरा आपको गाइड करूँगा रिगार्डिंग टाइपिंग टेस्ट, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन 8, हाउ मेनी टाइम्स ऑफ वैकेंसीज कैंडिडेट्स विल बी शॉर्टलिस्टेड फॉर टाइपिंग टेस्ट। देखिए इसमें यहाँ पर ये वेरी कर सकता है इस बार, ठीक है। बाकी इसमें लास्ट टाइम तो लिखा हुआ है इसमें कि 8 टाइम कैंडिडेट्स लिए थे, बट इस बार का अभी पता नहीं। तो जब अभी रिजल्ट आएगा हमारे लेवल 2, लेवल 3 और लेवल 5 का, तब पता चलेगा, ठीक है। लेवल 6 का ऑलरेडी आउट है। आफ्टर दैट 9th पॉइंट है, हाउ मेरिट विल बी ड्रॉन फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर अकाउंटेंट। ये मेरिट के लिए पूछा हुआ है। तो देखिए मेरिट आपका मैं बता दूं, टाइपिंग टेस्ट होता है ना, वो हर एग्ज़ाम में, मोस्ट एग्ज़ाम्स में, जितने भी सेंट्रल लेवल एग्ज़ाम्स होते हैं, मोस्ट एग्ज़ाम्स, रेलवेज़ हो गया, SSC हो गया, सब में आपका टाइपिंग क्वालिफाइंग ही होता है। इसके कोई मार्क्स नहीं मिलते हैं, लेकिन क्वालिफाई करना भी बहुत ज़रूरी है। आप इसको नेगलेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि टाइपिंग बहुत क्रूशियल है, इट्स वेरी क्रूशियल फॉर ऑल एग्ज़ाम्स, ठीक है। उसके बाद क्या है पॉइंट, कि जो हमें वेदर पैराग्राफ फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट विल बी शोन ऑन कंप्यूटर ओनली। अब देखिए यहाँ पे कंप्यूटर ओनली लिखा हुआ है, तो उसमें बिल्कुल लिखा हुआ यस, हार्ड कॉपी आपको नहीं मिलेगी, यानी कि ऑनलाइन होगा। ये ऊपर से वाले पॉइंट से भी क्लियर हो गया था। 2 पॉइंट और बचे हैं, मैं फटाफट क्लियर करता हूँ। इसमें लिखा वेदर अ कैंडिडेट विल बी गिवन चांस टू रिहर्स देमसेल्फ। यस, आपको मॉक टेस्ट टाइप करने को मिलेगा, जैसे SSC में मिलता है, ठीक है। प्रॉपर ब्रेक मिलेगा, उसके बाद एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट होगा। वेदर टाइपिंग टेस्ट वेदर सेकंड चांस में बी गिवन, नहीं। देखिए जो कैंडिडेट्स आपको डेट दी गई है टाइपिंग की, आपको उसी दिन अपीयर होना है, तो आपको कोई भी सेकंड चांस नहीं मिलेगा, ठीक है। तो गाइज़ यही था इस एडवर्टीज़मेंट में, और यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस भी जोन से आपने अप्लाई किया है, फॉर एग्जांपल NR रीजन से किया है, तो आपकी पोस्टिंग वहीं पर होगी, ठीक है। तो गाइज़ टाइपिंग को लेके आप बिल्कुल सीरियस हो जाइए, और फर्स्ट ऑफ ऑल यू सब्सक्राइब टू माय चैनल। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, रेलवे के एस्पिरेंट्स के लिए जो नीडी हैं, जिनको टाइपिंग की स्पीड उनकी नहीं है, या टाइपिंग को लेके डर है मन में, ठीक है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल। आई विल शेयर ऑल द डिटेल्स रिगार्डिंग टाइपिंग स्किल टेस्ट। मैं अपने चैनल पर हर एक डिटेल शेयर करूँगा RRB NTPC टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड। थैंक यू सो मच गाइज, विश यू ऑल द बेस्ट, कीप लर्निंग एंड कीप टाइपिंग। थैंक यू सो मच।